हेलो गाइस, वेलकम टू द सरकारी जॉबरिया। आज का इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए है सीआरपीएफ एससीएम कैंडिडेट्स के लिए जिनका ये सपना है कि हमें सीआरपीएफ एससीएम क्लर्क का वर्दी पहनना है। तो उनके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये वीडियो हो जाता है। सीआरपीएफ एससीएम 2020-21 में वैकेंसी जो है जो चलने वाली है उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे प्रोसेस लगभग मेरिट तक का सफ़र देखा है। तो जो मेरा रिजल्ट ऑफ स्किल टाइपिंग टेस्ट का रहा उसके बारे में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। मेरे साथ टाइपिंग टेस्ट में क्या क्या हुआ। तो जो मैं कंडक्ट करा था एग्ज़ाम वो था 17 जनवरी 2017 का। काफ़ी ठंड भी बढ़ रखी थी उस वक्त, तो टाइपिंग टेस्ट थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन मैंने क्वालिफाइड करा था और पास हुआ था। उसका सर्टिफिकेट्स आप थंबनेल में देख रहे हैं, लेकिन मैं काफ़ी अच्छे तरीके से आपको साफ क्लियर दिखाने वाला हूँ। तो जो मेरा सेंटर बना था वो जीसी इलाहाबाद सीआरपीएफ। जो आसपास के लोग होंगे इलाहाबाद में उनको पता होगा, और जिन लोगों का यहाँ पे सेंटर बना हुआ होगा तो काफ़ी लोगों को इस सेंटर के बारे में पता होगा। तो गाइज, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएंगे, क्योंकि सीआरपीएफ एससीएम की लेटेस्ट न्यूज़ आपको सबसे पहले इसी चैनल पर प्रोवाइड कराया जाएगा। तो चलिए बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट में मेरे साथ क्या क्या हुआ था, एंड उसके बाद मैं आपको यहाँ पे जो स्किल टेस्ट का रिजल्ट मिला था मुझे जीसी इलाहाबाद सेंटर से वो मैं आपको अंत में दिखा दूंगा। तो गाइस, सबसे पहले मैं सेंटर पर पहुंचा, एग्ज़ाम स्किल टेस्ट सेंटर जीसी इलाहाबाद पर। तो वहाँ पर ठंड बहुत बढ़ रखी थी, तो आईडी, एडमिट कार्ड, फ़ोटो के साथ साथ फेस या सर पर जो भी लोगों ने लगा रखा था, पहन रखा था, उसे हटवाकर वेरीफाई चेक नॉर्मली चेक करा के जीसी इलाहाबाद सेंटर के अंदर एंट्री मिली। फिर वहाँ पर मुझे गेट से 2 से 3 किलोमीटर अंदर ले जाया गया, जहाँ पर क्लर्क प्लेस था, जहाँ पे टाइपिंग सिस्टम्स थे। वहाँ तक पैदल मार्च कराते हुए ले जाया गया। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस एंड बायोमेट्रिक तक बहुत टाइम, लगभग 2 घंटे से ज़्यादा का टाइम लगा। इस बीच इम्पॉर्टेंट बातें जिसमें 10th 12th ओरिजिनल मार्कशीट के साथ साथ फ़ोटोकॉपी, कास्ट सर्टिफिकेट, निवास सर्टिफिकेट्स, इनके भी फ़ोटोकॉपी, साथ में फ़ोटो, इन सभी चीज़ों को जो है वेरीफाई करा के आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट वापस कर दिया गया। फिर ऑफिसर्स द्वारा लगातार हमें महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए टाइपिंग से रिलेटेड। इस बीच ठंड भी हो रखी थी, तो उन्होंने ये भी निर्देश दिया कि हाथ को जितना हो सके गर्म करके रखें ताकि टाइपिंग में कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद कुछ समय बाद ही टाइपिंग तथ्य बोर्ड लगा दिया गया, जिसमें टाइपिंग के लिए निर्देश लगाए गए थे, कीज़ वगैरह के बारे में बताया गया था। लेकिन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट था वो मैं आपको बता देता हूँ। 17.5 लगभग 17.5 ईरर आपके माफ थे। लेकिन इसके बाद आपके अगर एक भी ईरर ज़्यादा होते हैं तो उसके लिए 10 करेक्ट वर्ड आपके काट लिए जाएंगे। ओके, 10 सही वर्ड आपके फिनिश कर दिए जाएंगे। निर्देश पढ़ने के बाद क्या हुआ आपको यहाँ पे बताता हूँ। टाइपिंग सिस्टम हॉल के बाहर बिठाकर वहाँ पर ले जाया गया। मेरा बायोमेट्रिक विद आईडी का प्रोसेस हुआ। उसके बाद इंतज़ार था, तो बस सिस्टम से मुलाकात होने का। आखिर 1 घंटे बाद मैं सिस्टम पर पहुँच गया, ऑफिसर के साथ गया। मेरे ग्रुप में तकरीबन 40 लोगों ने, एक्यूरेट 40 लोगों ने टेस्ट दिया, टाइपिंग टेस्ट। सिस्टम के साथ प्लास्टिक चेयर था जो नॉर्मली घर में मिलते हैं। अब प्लास्टिक चेयर मिला था बैठने के लिए, तो मुश्किलों के साथ और भी मुश्किलें बढ़ गई थी, क्योंकि नॉर्मली आप जानते हो कि आप अगर टाइपिंग कर रहे हो तो वो स्टूल का प्रयोग करते हो। तो वहाँ पे जो है हमें प्लास्टिक चेयर मिला था, तो स्टूल और प्लास्टिक चेयर में आपको अंतर पता होगा। फिर सिस्टम खुला, एडमिट कार्ड से अपना फॉर्म, सिस्टम यहाँ पे प्रारूप कुछ दिया हुआ था सिस्टम पर, उसे भरा गया टाइप के माध्यम से। फिर हमें 2 मिनट का, ठीक है, ट्रायल टेस्ट करने को मिला। एंड काफ़ी कठिन था क्योंकि हाथ भी काफ़ी ठंडा हो रखा था। फिर जो भी इतने मेहनत कर रखा था मैंने, वो मेहनत रंग लाई। A4 साइज़ पेपर मिला जिसमें आपका टाइपिंग, यानी कि वहाँ पे टाइपिंग मैटर मिला था। मेरा जो टाइपिंग लैंग्वेज था वो इंग्लिश था, तो मैंने टाइपिंग जो किया था इंग्लिश लैंग्वेज में किया था।
फिर क्या हुआ, बहुत सारे वर्ड जो थे उसमें बहुत लॉन्ग थे। 10 मिनट्स ख़त्म होने के बाद सामने है जो टाइप किया था उसका प्रिंट निकाला गया। मैंने स्पीड के साथ जो पेपर मैटर मिला था उसको दोबारा तकरीबन आधा आधा टाइप कर दिया था, टाइपिंग करा था। फिर उसके बाद बस फिर वहाँ से बाहर निकलने के बाद रिजल्ट का इंतज़ार था, जो कि 2 घंटे बाद, एक्यूरेट समथिंग 2 घंटे के बाद, जिसमें फेल लोगों का तो नहीं लेकिन हाँ पास लोगों का जो है तकरीबन 3 लोग पास हुए थे, जिसमें मैं भी था। उसका सर्टिफिकेट्स मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँगा। और ये बातें शेयर करते हुए आपके साथ बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्योंकि आप ये गलतियाँ ना करो। आपको कुछ मेरे अनुभव के साथ आपको कुछ जानकारी मिल जाएगा, जिसमें मेरे ग्रुप में मुझे लेकर 3 लोग पास हुए थे, वो भी इंग्लिश लैंग्वेज से। ओके, फिर सभी फेलर को जो वहाँ पे फेल हुए थे, देन ये बोलने में बहुत ही अफसोस हो रहा है, लेकिन वो फेल हुए तो फेलर ही कहे जाएंगे। लोग ये देखते हैं कि सक्सेस कौन हुआ है, ये नहीं देखते हैं कि जो है फेल हुआ तो किस कारण से हुआ, उन्हें सिर्फ फेलर ही बोलेंगे। तो फेलर के जाने के बाद हम तीनों का फ़ोटो सीआरपीएफ कांस्टेबल द्वारा क्लिक कराया गया। फिर हमें सीआरपीएफ के अंदर जो कैंप था, बिस्किट समोसे वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें थी, भूख बहुत ज़्यादा लग रखी थी तो उसे खाया पिया। उसके बाद फिर एक वहाँ पे बताया गया आपको रिजल्ट मिलेगा, स्लिप जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। A4 साइज़ पेपर का था, उसी में टाइप किया हुआ था, लेकिन वो ऑथराइज था ऑफिसर्स द्वारा। फिर इंतज़ार करते हुए लगभग 5 से 6 बजे के बीच में शाम को हमें फिर से एग्ज़ाम हॉल, यानी कि जो टाइपिंग सिस्टम हॉल था वहाँ पे बुलाया गया, और काफ़ी बड़ा हॉल था, बढ़िया था। तो वहाँ पे 40 सिस्टम थे, तो एक बार में 40 लोगों को बिठाया गया जाता था। तो वहाँ पे हॉल में, स्किल टेस्ट हॉल में क्वालिफाई सर्टिफिकेट दिया गया, जिसमें हमें से क्या पूछा गया, हमारा नाम, फादर नेम, मदर नेम, एंड मुझसे जो पूछा गया ईमेल आईडी पूछा गया, एंड कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें पूछी गई। उसके बाद जो आपके लिए नॉर्मली है आप बता सकते हो वहाँ पे, फिर हमें सर्टिफिकेट्स दे दिया गया। एंड जो मैं आपको अब दिखाने जा रहा हूँ, जो मुझे सर्टिफिकेट्स जीसी इलाहाबाद सीआरपीएफ केंद्र से मिला, और ये इम्पॉर्टेंट वीडियो हो जाता है आपके लिए। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे जमकर, एंड चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। अब ये आप रिजल्ट देखो और अपने आत्मा को तसल्ली दो कि हाँ आपको रिजल्ट मिल गया, यानी कि मेरा रिजल्ट आपने देख लिया। देन आपको और भी चीज़ों के लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो आपको मेडिकल कैसे हुआ वो भी जानना है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर रियली कमेंट कर सकते हो। अगर 100 कमेंट आए तो मैं वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मेहनत बहुत लगता है इसके लिए। एंड फाइनली आपको यहाँ पे देखना है, बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो, तो फाइनली मैं आपको रिजल्ट दिखा देता हूँ। तो फाइनली गाइज ये रहा मेरा रिजल्ट, और आप ऊपर देख सकते हो रिजल्ट ऑफ स्किल टेस्ट कंडक्टेड ऑन 17 जनवरी 2017, एंड रोल नंबर को ब्लर कर रखा है। मेरे प्राइवेसी के लिए नाम भी ब्लर कर रखा है। आगे देखेंगे यहाँ पे, अपीयर्ड फॉर स्किल टेस्ट एट जीसी सीआरपीएफ इलाहाबाद सेंटर ऑन 17 जनवरी 2017 ऑन डिक्लेयर्ड क्वालिफाइड। ठीक है, यही मैं आपको दिखाना चाहता था इस स्लिप के माध्यम से कि मैं क्वालिफाइड था, पास था। और जहाँ तक मैंने वहाँ पे मेरी स्पीड थी और मेरा रिजल्ट जो आया था वो मुझे वहाँ पे बता दिया गया था। दिन जब 3 लोगों का रिजल्ट लेकर सामने लाया गया तो वहाँ पे एक्यूरेट मेरा था 37.5, ये स्पीड बना था। ठीक है, सभी इनकरेक्ट वगैरह करेक्ट वगैरह सब काट के 37.1 इतना स्पीड बना था। मेडिकल एग्जामिनेशन ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट्स विल बी कंडक्टेड WEF 20 जनवरी 2017 एट GC इलाहाबाद। एडमिट कार्ड फॉर मेडिकल एग्जामिनेशन विल बी अपलोडेड ऑन CRPF वेबसाइट फॉर क्वालिफाइड कैंडिडेट्स। तो मैं क्वालिफाइड था, तो मेरा जो है मेडिकल
एग्जामिनेशन के लिए एडमिट कार्ड मार्च में आ गया था ऑन वीकली बेसिस। प्लीज़ विजिट ऑन वेबसाइट www.crpfindia.com and www.crpf.nic.in रेगुलरली टू डाउनलोड एडमिट कार्ड एंड डेट एंड मेडिकल एग्जामिनेशन। एंड यहाँ पे अथॉरिटी आप देख सकते हो प्रेसिडिंग ऑफिसर मेंबर के माध्यम से यहाँ पे अथॉरिटी मिली है। अब यहाँ पे आप खुद देख सकते हो यहाँ पे कौन थे, दीपक जी थे वहाँ पे। देन पूरा मैं यहाँ पे बता नहीं सकता क्योंकि ब्लर कर रखा है। तो गाइज ये रहा मेरा रिजल्ट एंड इसे बहुत ही इम्पॉर्टेंट है तो बहुत ही सीरियस लेना। और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करेंगे। और भी इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट